लड़के के मुंह पर डब्बा लगा और उसकी नाक टूट गई। और जब गुस्से में डब्बे को खोला तो उसके अंदर एक जादुई चिराग था, पर इसने डब्बे को फेंक दिया और घर आकर देखा तो वह चिराग शीशा तोड़कर अंदर आ गया और लड़के के छूने से पहले ही एक हाथ बंदूक की बाहर निकली और फायर करने लगी। और जब लड़के ने चिराग को घिसा तो उसके अंदर से एक जिन निकला और जब लड़के ने जिन से चिकन मांगा तो उसे चिकन मिल गया। और जब लड़का टीवी देख रहा था तो जिन उसे गायब कर देता है और लड़का सुनसान रेगिस्तान में आ गया। और फिर लड़के को बेवकूफ बनाकर जिन लड़के के शरीर से इंसान बन गया और यह लड़का जिन बन गया।